गाइस, गुड इवनिंग ऑल। और गाइस आज मैं जा रहा हूँ दारुवा, जो कि फेमस है के लिए। और वहाँ पे हम आपको फेमस चीज़ दिखाएंगे, कलेजा, जो कि चूड़ा के साथ दिया जाता है। और बहुत ही मतलब टेस्टी होता है। इस तरीके का फूड, स्ट्रीट फूड पसंद करते हैं उन लोगों के लिए बहुत ही। मैं बाइक चला रहा था गाइस, तो मैं अब आ गया हूँ दारुवा। और ये यहाँ पे स्ट्रीट है, लोकल स्ट्रीट। और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये, मैं कह रहा था पोटा कलेजा। तो गाइस दिस इज़ पोटा कलेजा। अभी हमने पाया करवा। तो गाइस पूरा दल चुका है। फाइनली कलेजा विद चिवड़ा, तो आप देख सकते हो। इस चीज़ में टेस्ट करके बताऊंगा कैसा है आपको। एक मिनट। चल, सो गाइस पोटा कलेजा वेरी नाइस गाइस। तो जो भी लोकल लोग हैं वो ऐसा पसंद करते हो तो दारुवा नियर बाय पंजाबी ढाबा के साथ आ सकते हो। तो गाइस और